Now, the question number 30 is, a boy is trying to start a fire by focusing sunlight on a piece of paper using an equiconvex lens of focal length 10 cm. The diameter of a sun is 1.39 into 10 to the power 9 meter and its main distance from the earth is 1.5 into 10 to the power 11 meter. What is the distance of the sun's image on the paper? So, the distance of sun's image is given by f theta, where f is 10 into 10 to the power minus 2 and theta is 1.39 into 10 to the power 9 by 1.5 into 10 to the power 11. So after calculating, we will get our answer as 9.2 into 10 to the power minus 4 meter. That is option number 3rd. Now question number 31 says that a closed loop PQRS carrying a current is placed in a uniform magnetic field if the magnetic forces on segment PS, SR and RQ are F1, F2 and F3 respectively and are in the plane of paper and along the direction shown. The force on the segment QP is, so the force on the segment will be calculated, this will be, so this will be F3 minus F1, and since P, let it be, no, this, let it be M. So PM PQ is equals to PM root under PM square plus QM square. So our correct answer will be the option number 4th, that is root under F3 minus F1 square plus F2 ka whole square. Now come to question number 32. A wire of certain material is stretched slowly by 10%. Its new resistance and specific resistance become respectively. Since we know that specific resistance of a materials doesn't change on increasing length or decreasing length, or increasing the cross sectional area or decreasing the cross sectional area, so the specific resistance becomes same. So option 2nd and 3rd eliminate hota hai, and option 1 or 4th bachta hai kyunki yahan pe specific resistance same hai. और हमें ये भी पता है कि स्ट्रेच करने के बाद जो रेजिस्टेंस होता है वो सेम भी हो सकता है और चेंज भी हो सकता है. सो इससे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4, दैट इज़ 1.21 टाइम्स और स्पेसिफिक रेजिस्टेंस बिकम सेम. नाउ क्वेश्चन नंबर 32 सेज दैट क्यूई टेम्परेचर इज द टेम्परेचर एवर विच ऑप्शन 1 इज पैरामैग्नेटिक मटेरियल बिकम्स फेरोमैग्नेटिक मटेरियल. ऑप्शन 2nd फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स बिकम डायमैग्नेटिक मटेरियल. ऑप्शन 3rd फेरोमैग्नेटिक मटेरियल बिकम्स पैरामैग्नेटिक मटेरियल. ऑप्शन नंबर 4 paramagnetic material becomes diamagnetic material, and the correct answer of this question is option number 3rd, that is ferromagnetic material becomes paramagnetic material. Now come to question number 34. Question number 34 says that which of the following two parameters have same dimensions. So we know that the energy density is equals to energy by volume. So energy ka dimensional formula hota hai ml square t minus 2 aur volume ko hota hai l cube. So energy density ka overall dimensional formula ho jayega m L माइनस वन टी माइनस टू. रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का डायमेंशनल फॉर्मूला होगा एम जीरो एल जीरो टी जीरो, बिकॉज रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इज अ रेशियो और हमें पता है कि रेशियो एक डायमेंशन लेस क्वांटिटी होता है और डायलैक्ट्रिक कॉन्स्टेंट भी एक डायमेंशन लेस क्वांटिटी है. सो इसका भी डायमेंशनल फॉर्मूला एम जीरो एल जीरो टी जीरो हो जाएगा. यंग्स मॉडुलस होता है स्ट्रेस बाय स्ट्रेन. स्ट्रेस इज सिंपली अ फोर्स और स्ट्रेन इज अ लेंथ. सो डायमेंशनल फॉर्मूला ऑफ यंग्स मॉडुलस इज एम L minus 1 T minus 2 और मैग्नेटिक फील्ड इज एम F by QV. F का होता है ML T minus 2 और Q AT into LV, that is LT minus 1. So overall dimensional formula of magnetic field is ML 0 T minus 2 A minus 1. So after checking the option, that is A and D, dimensional formula of A is equals to dimensional formula of D. So the correct answer is option number A. Now come to question number 35. A ground state energy of hydrogen atom is minus 13.6 electron volt when its electron is in the first excited state. Its excitation energy, हमें पता है यहाँ पे अगर first excited state बोला है तो जो हम n हो जाएगा वो 2 हो जाएगा. अगर third बोलता है तो वो n होता है 4. यानी अगर हम excited state की बात करते हैं तो n एक ज़्यादा हो जाता है जो भी excited state दिया हुआ रहता है question में. तो यहाँ पे आफ्टर कैलकुलेशन वी विल गेट आवर आंसर एज ऑप्शन नंबर 1, दैट इज 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 36. ए वोल्टेज गेन ऑफ एन एम्पलीफायर विद 9% नेगेटिव फीडबैक इज 10. द वोल्टेज गेन विदाउट फीडबैक विल बी. सो यहाँ क्वेश्चन में हम पूछ रहे हैं कि जो वोल्टेज गेन होगा फीडबैक है 10,
9% एम्पलीफायर का नेगेटिव फीडबैक है 10, तो वोल्टेज गेन विदाउट फीडबैक, फीडबैक के बिना वोल्टेज कितना गेन होगा, तो हम यहाँ पे वी नॉट निकालना है हमें, तो वी नॉट इज इक्वल्स टू हमें पता है ए वी इनिशियल माइनस 9/100 इंटू वी नॉट, बट वी नॉट इज इक्वल्स टू 10 VI, और देयरफॉर वी नॉट इज हम 10 VI लिख सकते, तो 10 VI इज इक्वल्स टू ए वी इनिशियल माइनस 9/100 इंटू 10 V1, सो यहाँ से हमें ये निकल जाएगा ए इज इक्वल्स टू 100, सो ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 37. ए गैल्वेनोमीटर ऑफ रेजिस्टेंस 50 ओम इज कनेक्टेड इन अ बैटरी ऑफ 3 वोल्ट अलॉन्ग विद अ रेजिस्टेंस ऑफ 2950 ओम इन सीरीज. फुल स्केल डिफ्लेक्शन ऑफ 30 डिवीजन इज ऑब्टेंड इन अ गैल्वेनोमीटर. इन ऑर्डर टू रिड्यूस दिस डिफ्लेक्शन टू 20 डिवीजन द रेजिस्टेंस इन सीरीज शुड बी. तो हमें यहाँ पे रेजिस्टेंस बोला है कि सीरीज में लगाना है, तो यहाँ से हमारा IZ दिया हुआ है, दैट इज 3/50 प्लस 2950, वो हो गया 30 के बराबर, और IZ डैश दिया हुआ है 20, सो IZ डैश दैट इज 3/2 इज इक्वल्स टू 50 प्लस R बाई 50 प्लस 2950. यहाँ से हमारा रिलेशन आ जाएगा 50 प्लस R इज इक्वल्स टू 4500, और यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर 2, दैट इज R इज इक्वल्स टू 4450 ओम. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 38. क्वेश्चन नंबर 38 सेज दैट ए सेल ऑफ मास 200 ग्राम इज इजेक्टेड फ्रॉम ए गन ऑफ मास 4 kg बाई एन एक्सप्लोजन दैट जनरेट्स 1.05 kg ऑफ एनर्जी द इनिशियल वेलोसिटी ऑफ द सेल. तो यहाँ हमें वेलोसिटी निकालना है, और यहाँ पे दिया हुआ है रिलीज्ड एनर्जी. रिलीज्ड एनर्जी का फॉर्मूला होता है पी स्क्वायर दैट इज मोमेंटम बाई 2m प्लस पी स्क्वायर बाई 2M इज इक्वल्स टू हाफ ऑफ m कैपिटल m प्लस m बाई कैपिटल m वी स्क्वायर. तो ये ऐसे हो गया 1.05 × 10⁻³ रिलीज एनर्जी दिया हुआ है, और इज इक्वल्स टू 1/2 इंटू 0.2 इंटू 4.2/4 यू स्क्वायर. तो यहाँ से यू स्क्वायर का वैल्यू हो जाएगा 10,000, सो यू का वैल्यू हो जाएगा 100 m/s. नाउ क्वेश्चन नंबर 39 सेज दैट इन एन एसी सर्किट द ईएमएफ ई एंड द करेक्ट करंट आई एट एनी इंस्टेंट आर गिवन रिस्पेक्टिवली बाय ई इज इक्वल्स टू ई नॉट साइन ओमेगा टी, आई इज इक्वल्स टू आई नॉट साइन ओमेगा टी माइनस फाइव. The average power in the circuit over one cycle of AC is, so average power निकालना है यहाँ पे हमें, तो average power हम जानते हैं कि average power P is equals to EI होता है, that is VI, और VI यहाँ पे हमें V दिया हुआ है E not sin omega t, और I दिया हुआ है I not sin omega t minus 5, so यहाँ से निकल जाएगा E not I not sin square omega t cos 5 minus sin omega t cos omega t sin 5, so यहाँ से हमारा relation आ जाएगा E not I not by 2 cos 5, that is option number 1, that is E not I not by 2 cos 5. Now come to question number 40. Three forces acting on a body are shown in the figure to have the resultant force only along the y direction. The magnitude of minimum additional force needed is. So hum yahan pe magnitude nikalna hai minimum additional force ka. To minimum additional force ho jayega x minus component of given vector. तो cos 60° प्लस 2 cos 60° माइनस 4 cos 60° इसका मैग्नीट्यूड निकालना है. तो हमें cos 60 का वैल्यू पता है 1/2 होता है, सो 1/2 प्लस 2 × 1/2 माइनस 4 × 1/2 इज इक्वल्स टू माइनस 1/2. तो हमें निकालना है मैग्नीट्यूड, सो हमारा मैग्नीट्यूड जो है 1/2, दैट इज 0.5 न्यूटन, एंड द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन 3, दैट इज 0.5 न्यूटन. Now come to question number 41. A current of 3 ampere flows through a 2 ohm resistor shown in the circuit. The power dissipated in 5 ohm resistor is. So 5 ohm resistor ke across power kitna dissipate hua, yehi hame find karna hai. To 5 ohm ke resistor ke across voltage kitna hoga, pehle hame ye find karna hoga current kitna ho raha hai. To yehi find karne pe nikal jayega. To current through 5 ohm is equals to 6/1+5, that is 1 ampere. 5 ohm ke across 1 एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है, और रेजिस्टेंस है 5 ओम. तो हम यहाँ ये भी फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं आई स्क्वायर आर, तो आई स्क्वायर आर को यूज़ करने के बाद हमारा आंसर आता है 5 वाट, दैट इज ऑप्शन नंबर 2. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 42, दैट इज 2 रेडियोएक्टिव मटेरियल X1 एंड X2 हैव डीके कांस्टेंट 5 लैम्डा एंड लैम्डा रिस्पेक्टिवली. इफ इनिशियली दे हैव द सेम नंबर ऑफ न्यूक्लियाई, देन द रेशियो ऑफ नंबर ऑफ न्यूक्लियाई ऑफ X1 टू दैट ऑफ X2 विल बी 1/e आफ्टर अ टाइम. सो हमें यहाँ पे बेसिकली टाइम निकालना है, और हमें एक फॉर्मूला याद है कि n इज इक्वल एन टी इज दैट न्यूक्लियाई टाइम टी इज इक्वल्स टू n नॉट, दैट इज इनिशियल न्यूक्लियाई e टू द पावर माइनस लैम्डा बाई टी.
तो हम यहाँ से लिख सकते हैं एन वन बाई एन टू इज इक्वल्स टू एन नॉट ई टू द पावर माइनस फाइव लैम्डा बाई टी बाई एन नॉट ई टू द पावर माइनस लैम्डा बाई टी इज इक्वल्स टू वन बाई ई. तो एन वन बाई एन टू इज इक्वल्स टू ई टू द पावर माइनस फाइव लैम्डा बाई टी इज बाई ई टू द पावर एन नॉट ई टू द पावर माइनस लैम्डा टी इज इक्वल्स टू ई इनवर्स. सो यहाँ से हमारा आ जाएगा टी इज इक्वल्स टू वन बाई फोर लैम्डा. दैट इज ऑप्शन नंबर वन. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 43. द वर्क फंक्शन ऑफ अ सर्फेस ऑफ अ फोटो सेंसिटिव मटेरियल इज 6.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. द वेव लेंथ ऑफ द इंसिडेंट रेडिएशन फॉर विच द स्टॉपिंग पोटेंशियल इज 5 वोल्ट लाइज इन द. तो हमें यहाँ पे बेसिकली वेव लेंथ किस रीजन में लाई करेगा वही निकालना है. तो एनर्जी दिया हुआ है एनर्जी ऑफ इंसिडेंट फोटोन इज इक्वल्स टू 6.2 प्लस 5 दैट इज 11.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. सो यहाँ पे करिस्पॉन्डिंग वेव लेंथ यहाँ से हम एनर्जी निकाल लिए दैट इज 11.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. तो हम वेव लेंथ निकाल लेंगे लैम्डा इज इक्वल्स टू 12400 बाई 11.5 दैट इज़ एच सी का वैल्यू हो गया हमारा 12400 और एनर्जी दिया हुआ 11.5. सो वेव लेंथ आ जाएगा 1078 एंगस्ट्रॉम जो कि एक अल्ट्रा वॉयलेट रीजन में लाइक कर रहा है. सो ऑप्शन थर्ड विल बी द करेक्ट आंसर. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 44. ए पॉइंट परफॉर्म सिंपल हार्मोनिक मोशन ऑफ पीरियड टी एंड इक्वेशन ऑफ मोशन इज गिवन बाई एक्स इज इक्वल्स टू ए साइन ओमेगा टी प्लस पाई बाई सिक्स. आफ्टर द एलैप्स ऑफ वॉट फ्रैक्शन ऑफ टाइम पीरियड द पी वेलासिटी ऑफ द पॉइंट विल बी इक्वल टू हाफ ऑफ इट्स मैक्सिमम वेलासिटी. सो हमें यहाँ बेसिकली टाइम निकालना है टाइम पीरियड किस टाइम पीरियड के बाद उसका ऑसिलेशन का वेलासिटी हाफ हो जाएगा मैक्सिमम वेलासिटी से. सो वी नो दैट वी इज इक्वल्स टू डी एक्स बाई डी टी. यहाँ एक्स का दिया हुआ है तो हम उसको इंटीग्रेशन इंटीग्रेट करने के बाद हमारा जो आएगा दैट इज़ ए ओमेगा कॉस ओमेगा टी प्लस पाई बाई सिक्स इज इक्वल्स टू ए ओमेगा बाई टू. सो कॉस पाई ओमेगा टी प्लस पाई बाई सिक्स इज इक्वल्स टू वन बाई टू बिकॉज ए ओमेगा और ए ओमेगा दोनों कट गया तो यहाँ पे वन बाई टू बची और यहाँ पे कॉस ओमेगा टी प्लस पाई बाई सिक्स. तो हमें पता है कि कॉस वन बाई टू कॉस पाई बाई थ्री पे आता है देयरफॉर ओमेगा टी प्लस पाई बाई सिक्स इज इक्वल्स टू पाई बाई थ्री. यहाँ से ओमेगा टी आ जाएगा पाई बाई सिक्स. ओमेगा का वैल्यू होता है टू पाई बाई टी और हमारा टी दिया हुआ है इज इक्वल्स टू पाई बाई सिक्स देयरफॉर टी इज इक्वल्स टू कैपिटल टी बाई ट्वेल्व दैट इज ऑप्शन नंबर सेकंड इज द करेक्ट आंसर. टू थिन लेंसेज ऑफ फोकल लेंथ एफ वन एंड एफ टू इन कॉन्टैक्ट एंड को एक्सियल द पावर ऑफ द कॉम्बिनेशन. ये डायरेक्ट फॉर्मूला है और जो कि होता है पावर इज इक्वल्स टू वन बाई एफ वन प्लस वन बाई एफ टू इज इक्वल्स टू एफ वन प्लस एफ टू बाई एफ वन एफ टू. हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दैट इज एफ वन प्लस एफ टू बाई एफ वन एफ टू. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 46. ए 10 डिग्री सेल्सियस द वैल्यू ऑफ डेंसिटी ऑफ फिक्स्ड मास ऑफ एन आइडियल गैस डिवाइडेड बाई इट्स प्रेशर इज एक्स. एट 110 डिग्री सेल्सियस दिस रेशियो इज. सो 110 डिग्री पे इस रेशियो कितना होगा यही फाइंड करना है. सो हमें एक पता है कि पी वी इक्वल्स टू म्यू आर टी. म्यू हो गया मास बाई मोलर मास therefore rho by p is equals to mw by rt implies that rho by p is inversely proportional to 1 by t. so our answer will be option number 2 that is 283 by 383 x. now come to question number 47. a roller coaster is designed such that the riders experiences weightlessness as they go round the top of a hill whose radius of curvature is 20 meter. The speed of the car at the top of the hill is between. So 47 number ka hum pata hota hai ki mv square circular motion mein mv square is equals to mg. So v is equals to root under capital rg. Capital r divided 20 or g pata hota hai 100. So root under 200 meter per second will be our answer. 200 meter per second will be. So option 3 is the correct answer. Now come to question number 48 that is a circular disc of radius 0.2 meter is placed in a uniform magnetic field of induction 1 by pi v per meter square in such a way that its axis makes an angle of 60 degree with B that is magnetic field. The magnetic flux linked with the disc. So hame yahan pe basically magnetic flux find karna. So मैग्नेटिक फ्लक्स का फॉर्मूला होता है बी ए कॉस थीटा. बी दिया हुआ 1/π एरिया दिया हुआ है पाई आर स्क्वायर आर दिया हुआ 0.2. सो पाई 0.2 का होल स्क्वायर कॉस दिया 60 डिग्री और वो 60 डिग्री बना रहा है. सो यहाँ से आफ्टर कैलकुलेशन वी विल गेट 0.02 वेबर एज अवर आंसर.
That is option number third. Now come to question number 49. The ratio of radii of gyration of a circular disc to that of a circular ring, each of same mass and radius around their respective axes. So यहाँ पे से हम ratio दिया radius of gyration to that of a circular ring. Circular disc का gyration to circular ring का gyration का ratio दिया हुआ है. And हमें पता होता है कि m k1 square is equals to half mr square. यहाँ से k1 का वैल्यू आता है r by root 2 और m k2 square is equals to mr square. That is inertia same mass होता है तो यहाँ पे इसका हो जाएगा k2 is equals to r. k1 हो गया हमारा r by root 2 और k2 हो गया r. Therefore the correct answer of that is k1 by k2 is equals to 1 by root 2. So the correct answer will be option number 4, that is 1 is to root 2. Now question number 50. A bell is can be balanced against 110 cm and 100 cm potentiometer wire respectively with and without being short circuited through a resistance of 10 ohm. Its internal resistance is. So yahan pe hame internal resistance nikalna hai. Internal resistance ka simple formula hota hai L2 minus L1 by L1 into R. हम सारा वैल्यू पुट कर देंगे, दैट इज 110 माइनस 100 बाई 100 इंटू 10, तो हमारा आंसर आ जाएगा 1 ओम. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 51 एंड दिस क्वेश्चन इज ऑफ केमिस्ट्री सेक्शन एंड द क्वेश्चन सेज दैट व्हिच वन ऑफ द फॉलोइंग अरेंजमेंट डज नॉट गिव द करेक्ट पिक्चर ऑफ ट्रेंड्स इंडिकेटेड अगेंस्ट इट. एंड द फर्स्ट ऑप्शन इज फ्लोइन इज ग्रेटर दैन क्लोइन इज ग्रेटर दैन ब्रोमिन इज ग्रेटर दैन iodine and this is the bond distribution energy and we know that this is the wrong option. So our correct answer will be option number A, that is F2 is greater than Cl2 is greater than Br2 is greater than I2. If a gas expands at a constant temperature, it indicates that agar ek gas expand karta hai constant temperature but delta T is equal to 0, to ye kya indicate karta hai? Ye indicate karta hai kinetic energy of a molecule remains same. Us molecule ka kinetic energy rahega wo constant rahega, same rahega. So option A will be our correct answer. Now come to question number 53. The dissociation equilibrium of a gas AB2 can be represented as two AB2 implies 2AB plus B2 gas. The degree of dissociation is X and is small compared to 1. The expression relating the degree of dissociation with equilibrium constant Kp and total pressure P is. So yahan pe ek hume relation find karna hai, expression फाइंड करना है डिग्री ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन एक्स विथ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट एंड टोटल प्रेशर. सो आफ्टर रीडिंग द क्वेश्चन हमारा करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 4, दैट इज 2 kp/p^1/3. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 54 सेज दैट द ब्रोमिनेशन ऑफ एसीटोन दैट अकर्स इन एसिड सॉल्यूशन इज रिप्रेजेंटेड बाय दिस इक्वेशन, दैट इज CH3 + Br2 gives CH3CO CH2Br plus H positive plus Br negative. This kinetic data were obtained from the given reaction concentration. Initial concentration M is equals to ये हमारा concentration का chart दिया हुआ है. Initial rate disappearance of bromine per meter per second हो गया, ये minute per second हो गया. So based on this data the rate equation is. So इस data पे base करके हमारा जो rate equation होगा वो क्या होगा. So according to this data हमारा जो rate का equation हो जाएगा वो होगा option third, that is rate is equals to K CH3CO CH3 concentration of H positive. Now come to question number 55, that is if the concentration of OH ion in the reaction FeOH whole thrice solid reversible sign Fe3 positive aqueous plus 3OH negative aqueous is decreased by 4 times, then equilibrium concentration of Fe3 positive will increase by 64 times. हम यहाँ पे सिंपल केसी लिखेंगे, केसी लिख लेंगे हम OH Fe3 positive का concentration into OH का concentration to the power 3 by solid है, solid का concentration 1 होता है, तो हम यहाँ पे अगर OH के concentration को decrease करेंगे 1 by 4 times तो ये हो जाएगा 64 times increase कर जाएगा. Simple है. What volume of oxygen gas measured at 0 degree Celsius and 180 atm is needed to burn completely 1 liter of propane gas measured under the same condition. So यहाँ simple हम balanced chemical equation निकालेंगे. Balanced chemical equation लिखने के बाद हमारा जो answer आएगा answer 1 होगा, that is 5 liter. Now come to question number 57, that is equal volume of 3 acid solution of pH 3, 4 and 5 are mixed in a vessel. What will be the H plus ion concentration of the mixture?
सो हमें यहाँ पे दिया हुआ है PH3 4 और मिक्स कर दिया है वेसल्स में। सो और यहाँ पे एच प्लस आयन का कंसनट्रेशन पूछ रहा है। सो आफ्टर कैलकुलेशन हमारा जो एच प्लस आयन का कंसनट्रेशन होगा वो होगा 3.7 × 10⁻⁴ मोल एम कैपिटल एम, दैट इज ऑप्शन नंबर डी। नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 58, दैट इज द रिलेटिव रिएक्टिविटी ऑफ एसाइल कंपाउंड टूवर्ड्स न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन आई इन द ऑर्डर ऑफ। यहाँ पे एक हमको ऑर्डर में चेंज करना है रिएक्टिविटी ऑफ एसाइल कंपाउंड टूवर्ड्स न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन, एंड बाई सीइंग द ऑप्शंस आई थिंक ऑप्शन थर्ड इज द करेक्ट आंसर, दैट इज एसाइल क्लोराइड इज ग्रेटर देन एसिटिक एनहाइड्राइड विच इज ऑल्सो ग्रेटर देन एस्टर एंड विच इज ऑल्सो ग्रेटर देन एमाइड। Now come to question number 59. Question 59 says that in DNA the complementary bases are, so DNA में जो complementary bases होता है वो होता है adenine and thymine guanine and cytosine. So the correct option is adenine and guanine thymine and cytosine. That is option number A, adenine and guanine and thymine and cytosine. Now question number 60 says that base strength, basic strength में हमको अरेंज करना है. So A है CH3, CH2 नेगेटिव, ये कार्बन एन आयन दिया हुआ है, कार्बन आयन का बेसिक स्ट्रक्चर होता है दैट इज CH3 CH2 नेगेटिव और ये दिया हुआ है, तो यहाँ पे से हमारा बेस स्ट्रेंथ का ऑर्डर हो जाएगा ए इज ग्रेटर देन बी इज ग्रेटर देन सी। और अगर यहाँ पे एसिडिक स्ट्रेंथ पूछा तो सिंपली उल्टा हो जाता है, सी इज ग्रेटर देन ए इज ग्रेटर देन सी इज ग्रेटर देन बी विच इज ऑल्सो ग्रेटर देन ए। यहाँ पे बेस पूछा है इसलिए ये होगा, एसिड पूछता तो ऑप्शन 4 होता। Now come to question number 61. Equimolar solution of which were prepared in water separately. Which of the following solution will record the highest pH? So यहाँ पे हमको pH बताना है, तो pH हमारा सबसे highest हो जाएगा इन चारों में से BaCl2 का। So the correct answer will be BaCl2. The sequence of ionic mobility in the aqueous solution is, sequence बताना है ionic mobility का एक aqueous solution में। हमें पता है कि अगर जितना छोटा साइज होगा उतना ही ज़्यादा वो फ्री होगा, मोबाइल होगा। सो और ये भी पता है कि डाउन द पीरियड साइज का इंक्रीज करता है, बट यहाँ पे एक और कॉन्सेप्ट लगेगा, दैट इज सीजियम का जो पॉजिटिव साइन होता है वो ज़्यादा छोटा होता है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 4, दैट इज CS पॉजिटिव इज ग्रेटर देन RB पॉजिटिव प्लस K इज ग्रेटर देन K पॉजिटिव विच इज ऑल्सो ग्रेटर देन NA पॉजिटिव। नाउ इफ अनसर्टेनिटी इन पोजिशन मोमेंटम आर इक्वल देन अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटीज, अगर अनसर्टेनिटी होगा जो पोजिशन एंड मोमेंटम में इक्वल हो जाएगा तो वेलोसिटी में अनसर्टेनिटी कितना होगा, तो आंसर हो जाएगा हमारा दैट इज 1.2 एम रूट अंडर एच बाई पाई। नाउ द क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन सेज दैट ऑन द बेसिस ऑफ फॉलोइंग इनोड वैल्यू द स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इज, इन सब इनोड के वैल्यू को बेसिस पे सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट कौन सा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। सो इन सब का वैल्यू को देखकर हम करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दैट इज Fe3 पॉजिटिव आयन। हमारा एक क्वेश्चन छूट गया, दैट इज हाउ मेनी स्टीरियोज़ोमर्स दस मॉलिक्यूल, इस मॉलिक्यूल के स्टीरियोज़ोमर्स तो आफ्टर ड्राइंग दर डायग्राम्स बनाकर देख सकते हो आप, बट यहाँ का करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा आंसर नंबर 4, दैट इज 4, और आंसर नंबर थर्ड ऑप्शन नंबर थर्ड दैट इज 4। Now question number 66 says that the correct order of decreasing second ionization enthalpy of thallium-22, vanadium-23 and chromium-24 and manganese-25 is, so यहाँ पे correct order बताना है, so correct order हो जाएगा हमारा option third, that is chromium is greater than manganese which is also greater than vanadium which is greater than thallium. Which one of the following is the most reactive towards electrophilic attack? So अगर जहाँ पे electron rich species जो compound ज़्यादा electrons rich होगा वही होगा हमारा electrophilic attack में ज़्यादा दिलचस्पी होगा, तो और ये चारों compound में से मेरे हिसाब से option नहीं होना चाहिए answer, क्योंकि यही ज़्यादा electrophilic electrons rich crowd बनाएगा compound है। 4 diatomic species are listed below in different sequence, which of the these present the correct order of their increasing bond order find करना है, तो यहाँ पे हमें पता होता है कि 14 अगर electrons होता है उसका bond order 3 होता है, 15 होता है, 2.5 होता है, 13 होता है तो 2.5 होता है, 16 होता है 2 होता है, 12 होता है तो 2 होता है। On the basis of this, so correct answer will be option number 2, that is helium-2 positive, C2-2 negative, NO is greater than O2 negative, which is also greater than helium-2 positive.
How many moles of lead chloride will be formed from a reaction between 6.5 ग्राम ऑफ पी बी ओ एंड 3.2 ग्राम ऑफ एच सी एल. सो एक बैलेंस्ड इक्वेशन लिखने के बाद हमारा जो आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का वो होगा ऑप्शन नंबर टू, दैट इज 0.029. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 70, दैट इज स्टेबिलिटी ऑफ कार्ब आनियन इन द फॉलोइंग. 70 का स्टेबिलिटी का कार्बनियन का स्टेबिलिटी होगा वो क्या होगा. सो ये हमारा दिया है कार्बनियन, सो ऑप्शन नंबर ए जो है वो सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा, फिर ऑप्शन नंबर बी होगा, फिर ऑप्शन नंबर सी होगा और फिर ऑप्शन नंबर डी होगा सबसे स्टेबिलिटी ऑर्डर. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 70, दैट इज एसिटोफेनोन व्हेन रिएक्टेड विद द बेस Ca2H5ONa यील्ड्स अ स्टेबल कंपाउंड विच हैज़ द स्ट्रक्चर. आफ्टर रिएक्टिंग विद द बेस ये एक स्टेबल कंपाउंड बनाता है जो कि है हमारा ये ऑप्शन, दैट इज सी नंबर होगा हमारा आंसर. यही ऑप्शन यही कंपाउंड बनाता है जो कि स्टेबल है नेचर में. वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बाई वन मोल ऑफ वाटर, एक मोल का वाटर कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है. जो डेंसिटी है 1 ग्राम पर सेंटीमीटर, सो वॉल्यूम यह ऑक्यूपाई करता है 3×10⁻²³ सेंटीमीटर क्यूब. बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी ऑफ H2Cl2 एंड HCl इतना इतना एंड इतना रिस्पेक्टिवली. एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ HCl, सो यहाँ पे फॉर्मेशन ऑफ HCl के फॉर्मेशन का एंथैल्पी निकालना है, तो यह सिंपल फॉर्मूला के थ्रू निकाल लेंगे और हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दैट इज -93 किलो जूल पर मोल. 74, विच ऑफ द फॉलोइंग कॉम्प्लेक्सेस एग्जिबिट द हाइस्ट पैरामैग्नेटिक बिहेवियर. जिस कंपाउंड में ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो ज़्यादा पैरामैग्नेटिक बिहेवियर शो करेगा. सो आफ्टर कैलकुलेशन इन सब चारों कंपाउंड्स में जो इसमें ज़्यादा नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होगा वो है ऑप्शन नंबर ए, दैट इज COOX होल ट्वाइस OH होल ट्वाइस नेगेटिव. 75, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज नॉट ट्रू. ये चार स्टेटमेंट दिया हुआ है, इन चार स्टेटमेंट में कौन सा वो स्टेटमेंट है जो ट्रू नहीं है. तो फर्स्ट स्टेटमेंट, बुना ऐसे जो कोपॉलीमर ऑफ ब्यूटाडीन एंड स्ट्राइन बिल्कुल सही है. ऑप्शन बी, नेचुरल रबर इज 1/4 पॉलीमर ऑफ आइसोप्रीन, ये भी सही है. इन वल्कनाइजेशन फॉर्मेशन ऑफ सल्फाइड ब्रिजेस बिटवीन द डिफरेंट चेन मेक रबर हार्डर एंड स्ट्रॉन्गर, ये भी सही है. सो ऑब्वियसली ऑप्शन फोर रॉन्ग ही होगा. तो ऑप्शन फोर क्या है, नेचुरल रबर इज ट्रांस कॉन्फिगरेशन ऑफ एवरी, बिल्कुल ये ऑप्शन करेक्ट आंसर है. सो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4. इन अ रिएक्शन ऑफ एनिलीन अ कलर्ड प्रोडक्ट सी वाज ऑब्टेन, एक कलर्ड प्रोडक्ट सी ऑप्टेन हुआ मिला हमें. तो यहाँ पे सिंपल है, यहाँ से NH2 को NH2 बेंजीन डायोजिनियम सॉल्ट बनेगा, वहाँ से एक H हो यहाँ का बेंजीन डायोजिनियम क्लोराइड बनेगा. तो यहाँ से Cl हो यहाँ से H, दोनों को निकाल के एक जुड़ जाएगा तो वो कंपाउंड होगा ऑप्शन नंबर 2, दैट इज दिस. Now come to question number 77. For a gas phase reaction, PCl5 reversible PCl3 or PCl2. तो दोनों gas phase है, तो correct हमारा delta H होगा वो greater than 0 होगा. entropy भी हमारा बढ़ रहा है क्योंकि एक मोल से दो मोल बन रहे, तो gases atom ही बन रहे, तो entropy बढ़ रहा है. सो delta H is भी negative हो जाएगा. सो correct option होगा option number 4, that is delta H is greater than 0 and delta S is also greater than 0. Now come to question number 78. The measurement of electron position in associated with the uncertainty in momentum, which is equal to 1×10⁻¹⁸ gram per centimeter per gram centimeter per second. The uncertainty in the electron velocity is. So electron ki velocity mein uncertainty kitna hoga. सो हमें यहाँ एक अनसर्टिन हाइजेनबर्ग अनसर्टिन प्रिंसिपल के थ्रू हमें यहाँ इलेक्ट्रॉन वेलोसिटी में इलेक्ट्रॉन दैट इज डेल्टा एक्स डेल्टा पी इज ग्रेटर दैन इक्वल टू एच बाई 4π. यहाँ पे ग्रेटर दैन इक्वल टू हम इक्वल टू करके पी को एम डेल्टा वी लिखेंगे. यहाँ से डेल्टा वी का जो हमारा वैल्यू आ जाएगा वो होगा 1×10⁻¹⁹ सेंटीमीटर पर सेकेंड, दैट इज ऑप्शन नंबर 3. नाउ द एंगुलर शेप ऑफ ओजोन मॉलिक्यूल कंसिस्ट ऑफ, एंगुलर शेप जो ओजोन मॉलिक्यूल का होता है उसमें दो सिग्मा बॉन्ड होता है और एक पाई बॉन्ड होता है. सो ऑप्शन सेकंड विल बी द राइट आंसर. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 80, दैट इज परसेंटेज ऑफ फ्री स्पेस इन बॉडी सेंटर क्यूबिक सेंटर क्यूबिक यूनिट सेल. तो BCC स्ट्रक्चर में जो पैकेजिंग एफिशिएंसी होता है 68% होता है, फ्रीज होता है 32%, दैट इज ऑप्शन नंबर डी विल बी द करेक्ट आंसर. द वैल्यू ऑफ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट फॉर द रिएक्शन, इस रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होगा. ये रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दिया हुआ है 8, एंड जो दूसरा रिएक्शन है H2+I2 गिव्स 2I चाहे, इसका हमें इक्विलिब्रियम कांस्टेंट निकालना है. सो यहाँ इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4, दैट इज 1/64. द वैल्यू ऑफ KP1 एंड KP2 फॉर द रिएक्शन आर इन द रेशियो ऑफ 9. इफ द डिग्री ऑफ डिस्टिलेशन ऑफ X एंड A P
be equal, then total pressure at equilibrium 1 and 2 will be, so total pressure of at equilibrium 1 and 2 will be in the ratio of, so यहाँ पे required ratio हो जाएगा हमारा third option number A, that is 36:1. Which one of the following is amine hormone? कौन सा है amine hormone, किसमें amine group है? So thyroxine जो hormone है उसमें amine group है, so correct answer हो जाएगा third, that is thyroxine. Kolmogorov's law simple statement है, तो option second पढ़ते हैं, that is at infinite dilution each ion makes dilute definite contribution to equivalent conductance of electrolyte. Whatever be the nature of other ion in the electrolyte. बिल्कुल सही है, so option second will be our right answer. Now 85, green chemistry means such reactions which are, so green chemistry का मतलब क्या होता है, reduces the use and production of hazardous chemical. Option 4 सही answer है हमारा. Now come to question number 86, that is which of the following statement is not correct. In चार statement में कौन सा statement नहीं correct है? The number of carbon atoms in unit cell of diamond is 4, बिल्कुल सही है. The number of Brevis lattices is 14, बिल्कुल सही है. Option 3, the fraction of total volume occupied by the atoms in a primitive cell is 0.48. यही हमारा answer है जो correct नहीं है, so option 3 is the right answer. Now the question number 87 says that in SN2 substitution reaction of the type RBr plus Cl negative DMF di gives RCl plus Br negative, which one of the following has the highest relative rate? So in चारों में से कौन सा SN2 reaction faster देगा? So option 3 जो है वो SN2 reaction faster देगा, because it is a less crowded है और steric hindrance कम है यहाँ पे, और हमें पता है कि SN2 एक transition state बनता है जो कि steric hindrance पे depend करता है. The correct order of increasing bond angle of following triatomic species is, so यहाँ पे hybridization निकालेंगे, hybridization से bond angle का order निकालेंगे, so और हमारा answer हो जाएगा option number 4, that is NO2 positive is greater than NO2, which is also greater than NO2 negative. Now come to question number 9, which one of the following element silicon should be doped so as to give p type of semiconductor? कौन से element में dope करेंगे? So option B will be our correct answer, that is boron में dope करने के बाद हमें p type semiconductor मिल जाएगा. ये कंपाउंड है HBr से रिएक्ट करता है और A बनाता है, तो A क्या है? A हमारा बेसिकली इन चारों ऑप्शन को देखने के बाद A हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर 4, दैट इज 1-bromo-1-methyl-butene. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 91, एन ऑर्गेनिक कंपाउंड कंटेन हाइड्रोजन कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन in the ratio give C 38% and H इतना, the empirical formula of the compound. देखो 100% में से इन दोनों को सम करके माइनस करते हैं तो वो ऑक्सीजन का परसेंटेज होगा, और इनका empirical formula सिंपल है, वो निकालने के बाद हमारा ऑप्शन H सही हो जाएगा, दैट इज CHO. इन विच ऑफ द फॉलोइंग कोऑर्डिनेशन एंटिटीज द मैग्नीट्यूड ऑफ डेल्टा ओ, दैट इज क्रिस्टल फील्ड स्प्रेडिंग एनर्जी इन ऑक्टाहेड्रल फील्ड विल बी मैक्सिमम. ऑक्टाहेड्रल फील्ड में कितना किसका मैग्नीट्यूड ज़्यादा होगा? सो ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, दैट इज CO(CN)3-. ये कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है, इसका नेमिंग होता है, नेमिंग भी मैं जानता हूँ, बट अभी ठीक है, आंसर ए सही है. 93 क्वेश्चन नंबर, द एल्कली मेटल फॉर्म सॉल्ट लाइक हाइड्राइड्स बाय द डायरेक्ट सिंथेसिस एट एलिवेटेड टेम्परेचर, थर्मल स्टेबिलिटी ऑफ दिस हाइड्राइड डिक्रीज. सो हाइड्राइड का थर्मल स्टेबिलिटी का ऑर्डर है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और करेक्ट आंसर जो होगा वह लिथियम हाइड्राइड का ग्रेटर होता है सोडियम हाइड्राइड, विच इज ऑल्सो ग्रेटर देन पोटासियम हाइड्राइड, विच इज ऑल्सो ग्रेटर देन रुबिडियम हाइड्रोक्साइड, विच इज ग्रेटर देन सीजियम हाइड्राइड. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 94, दैट विच ऑफ द फॉलोइंग आर नॉट अ स्टेट फंक्शन, यानी यहाँ पे कौन सा स्टेट फंक्शन नहीं है, तो क्या होता है, पाथ फंक्शन होगा, तो सेकेंड और थर्ड है वो पाथ फंक्शन, दैट इज वो पाथ पर डिपेंड करता है, इसलिए ऑप्शन सेकेंड हो जाएगा सही. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 95, इन द हाइड्रोकार्बन CH3CH डबल बॉन्ड CH सिंगल बॉन्ड CH2 सिंगल बॉन्ड CH ट्रिपल बॉन्ड CH द स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन ऑफ कार्बन 1, 3, and 5 आर इन द फॉलोइंग. सो यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन फाइंड करना है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, करेक्ट आंसर हो जाएगा sp sp3 sp2. कार्बन 1 का हाइब्रिडाइजेशन sp2 का 3 का sp3 और 5 का sp2. नाउ कम टू 96 नंबर क्वेश्चन, दैट इज नंबर ऑफ मोल्स ऑफ MnO4 डेरिवेटिव रिक्वायर्ड टू ऑक्सीडाइज 1 mole ऑफ फेरस ऑक्सीलेट कम्प्लीटली इन एसिडिक मीडियम विल बी. 1 mole का फेरस ऑक्सीलेट ऑक्सीडाइज करने में कितना अमाउंट मोल MnO4 का लग जाएगा? सो एक बैलेंस्ड इक्वेशन लिखेंगे, बैलेंस्ड इक्वेशन लिखने के बाद जो हमारा आंसर आएगा वो हो जाएगा ऑप्शन 3, दैट इज 0.6 mole. Now come to question number 97, the rate constant K1 and K2 of two different reactions are 10 to the power 16 e to the power minus 200 by T and 10 to the power 15 e to the power minus 100,000 by T respectively. The temperature at which K1 is equals to K2 is.
कौन से टेम्परेचर पे के वन इक्वल्स टू के टू हो जाएगा, सो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा 1000/2.303 केल्विन। ए स्ट्रॉन्ग बेस कैन एब्स्ट्रैक्ट एन अल्फा हाइड्रोजन फ्रॉम कीटोन। नाउ क्वेश्चन नंबर 99, दैट इज स्ट्रैंडेड फ्री एनर्जी ऑफ फॉर्मेशन इन कुल जूल पर मोल 298 केल्विन आर -237.2 -394.4 एंड 8.2 फॉर H2O CO2 एंड पेंटेन रिस्पेक्टिवली। द वैल्यू ऑफ ई नॉट ऑफ सेल फॉर अ पेंटेन ऑक्सीजन फ्यूल सेल इज, सो वैल्यू निकालना है हमको, ई नॉट का वैल्यू निकालना है। तो ई नॉट का वैल्यू सिंपल होता है, ये फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। फॉर्मूला लगाने के बाद हमारा जो आंसर होगा वो आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1, दैट इज 1.0968 वोल्ट। नाउ लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस लेक्चर एंड इट सेज दैट इफ ए स्टैंड फॉर द एज लेंथ फॉर अ क्यूबिक सिस्टम इज टू सिंपल क्यूबिक बॉडी सेंटर क्यूबिक एंड फेस सेंटर क्यूबिक सेंटर क्यूबिक देन द रेशियो ऑफ रेडियो ऑफ स्फीयर्स इन दिस सिस्टम इज। इन स्फीयर का ये रिमेंबर टाइप का क्वेश्चन है, याद रहना चाहिए कि हमारा जो स्फीयर का रेशियो हो जाता है वो होता है 1/2 a इज टू रूट अंडर 3/4 a इज टू 1/2√2a। सो और आफ्टर चेकिंग द ऑप्शंस ऑप्शन थर्ड इज द करेक्ट आंसर। सो आवर करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर थर्ड, दैट इज 1/2 a इज टू रूट अंडर 3/4 a इज टू 1/2√2a। सो थैंक यू। एंड दिस AIPMT 2008 का फिजिक्स और केमिस्ट्री का होल सॉल्यूशन मैंने दे दिया है। सो और PDF भी मैंने लिंक में दे दिया है। सो गो टू द PDF एंड थैंक यू एंड वेरी नाइस डे।